अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, नाउ टाइम फॉर मैथ्स एंड वी आर डूइंग चैप्टर 1. यू रिमेंबर द नेम ऑफ दिस चैप्टर? नंबर पैटर्न्स. टुडे वी विल बी डूइंग पेज नंबर 4 एंड 5. एंड यू रिमेंबर व्हाट न्यू वी लर्न सो फार? थाउजेंड, व्हिच मींस दैट व्हेन वी हैव 100 tens, all that becomes 1,000. And what is the sign of 1,000? TH, th, 1,000. Now let's look at this page here. See what's there on the top. 1,000, TH, 1,000. And then 100, H, H is 100. And then T, T is tens, and O or U, ones or units, and that is 3. Now you need to remember that. That is the most important part that you need to remember. That on the left here is the 1,000, TH. And right beside it, on the right, beside 1,000 is 100, and beside 100 on the right is 10 tens, and right beside the tens is ones or units. Got it? Okay, on the right here, on the right are the ones or units, and on the left of ones is 10 or tens, T, T. And on the left of T are the hundreds, H, hundreds. And on the left of H are the thousands, TH, thousands. So how you would read this number? You would say 1,000. So you say the number, and then you say the letter word on the top, 1,000, which is 1,000, 1,000. Then you say 2, and what is 2? 100, 200, 1,233. So for last two numbers, 33, for example, we don't say 3 tens and 3 ones or units, okay? The last one, we just say the number. Let's practice this again. 1, what? 1,000. 200. And 33. Very good. 1,000. You see all these jars, they are 1,000. And then two jars of 100 each. There are 100 cookies in each jar. So two jars make it 200. And then three plates. Each one with 10 cookies. So 3 tens is 30. And then one plate which has 3 cookies. 3. So 1,000 here, all this is 1,000. 200. These two jars have 200. 3. 30. 30. 30 means tens. Okay? 30, when we say 30, it means tens. 30, 3 plates with 30 cookies. And 3, 1,233. 1,233. 1,233. So where are 1,000 cookies? Here? No. Here? No. These are 1,000. Good.
And where are 200 cookies? Here. And where are 3 tens? 30. Here, these are 30. And where are 3 cookies? This. Good. Now, let's go to page number 5. Look how the following numbers can be repeated in an orderly pattern. Guess the pattern and fill the blank spaces provided. Okay? So, ab humne in numbers ko dekhna hai aur gaur se aur phir numbers likhne hai. So, 204 upar, 205 niche, 206, 207, 208, niche kya likhenge? Asan, 209, phir upar kya likhenge? 209 ke baad 10, aur 10 ke aage next number kya hota hai? 210 aur niche kya likhenge? 11, easy, you can do this. So let's do this now, okay? एक काम तो आपने ये कर लिया. अब ये देखिए, ये और नंबर्स हैं, ये लिखने हैं. 2788 और फिर है 3788. तो कौन सा नंबर चेंज हुआ है? थाउजेंड का. पहले थाउजेंड में क्या था? टू. अगले थाउजेंड में क्या है? थ्री. फिर अगला नंबर क्या है? 4788. इसमें थाउजेंड क्या है? फोर. अगला नंबर क्या है? 5788. मेरे साथ कहें 5788. इसमें थाउजेंड का नंबर क्या है? फाइव. तो कौन सा नंबर चेंज हो रहा है? गौर से देखिए. वंस यानी यूनिट चेंज हो रहे हैं? नहीं, वो तो सब में सेम है, एट. क्या टेंस टी वाले नंबर्स चेंज हो रहे हैं? नहीं, वो भी सेम है, एट. क्या हंड्रेड्स चेंज हो रहे हैं? वो भी सेम है, सेवन. तो कौन सा नंबर चेंज हो रहा है? थाउजेंड का. टू, थ्री, फोर एंड फाइव. तो अगला नंबर क्या होना चाहिए? फाइव के बाद क्या आता है थाउजेंड में? फाइव के बाद क्या है? सिक्स. 6788. कहिए, 6788. गुड. आगे क्या आएगा? दोबारा हम थाउजेंड का नंबर चेंज कर देंगे. तो थाउजेंड में क्या चेंज करेंगे? सिक्स के बाद क्या आता है? सेवन. 7788. आप भी कहें 7788. और उसके बाद क्या आता है? उसके बाद आता है 800, 5, 6, 7 एंड अब 8888. वेरी गुड. अच्छा, ये तो बहुत आसान है. 99, 89, 79, 69. कौन सा नंबर चेंज हो रहा है? वंस का या टेंस का? टेंस का. गुड. और कम हो रहा है, बढ़ नहीं रहा, कम हो रहा है. सेवन से छोटा टेंस होता है सिक्स का. तो 69. सिक्स के छोटा नंबर क्या है? फाइव. आगे आएगा 59. 59 से छोटा नंबर क्या है? फोर. 49. फोर से छोटा नंबर क्या है? थ्री. सो 39. गुड. अब ये भी काम आपने करना है. तो ये काम हम आप देख रहे हैं, आपने तीन काम करने हैं. अब ये देखिए, यहां पे है कुछ, यहां पे तो सिर्फ वंस हैं यानी यूनिट्स. कितनी लीव्स हैं? टू. तो टू फिर और बढ़ गई तो कितने हो गए? टू मोर, फोर. फिर टू मोर ऐड हो गए, सिक्स. फिर टू मोर ऐड होंगे तो क्या हो जाएगा? सिक्स एंड टू मोर, एट. एट में टू मोर ऐड हो जाएंगे, टू मोर ऐड हो जाएंगे एट में तो क्या हो जाएगा? नाइन, टेन. तो टेन. अब टेन में टू मोर ऐड हो जाएंगे तो क्या हो जाएगा? टेन, इलेवन, ट्वेल्व. तो यहां ट्वेल्व आ जाएगा. चलिए, ये सारे काम अब आप करें और एक दफा फिर थाउजेंड्स, हंड्रेड्स, टेंस एंड ओज या यूनिट्स लिखने की प्रैक्टिस करें और अपने टीचर को चेक कराएं. अल्लाह हाफिज़.